फ्रेंड, गाड़ी आज हमारे पास निसान की माइक्रा है। ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन है और पेट्रोल इंजन है। गाड़ी में कस्टमर कंप्लेन है कि जो इसका प्रॉब्लम है, इंजन का स्टार्टिंग प्रॉब्लम है। तो यहाँ पे मैंने इग्निशन ऑन किया है और अभी सेल्फ मारता हूँ। यहाँ पे इंजन स्टार्ट नहीं हो रहा है और कभी कभी स्टार्ट हो जाता है तो रेस नहीं होती, गाड़ी पिकअप नहीं पकड़ती है। यहाँ पे 2-3 बार करता हूँ मैं ऑन ऑफ। यहाँ पे देख सकते हो अभी सेल मारता हूँ। यहाँ पे स्टार्ट नहीं हो रहा है और जो फ्यूल का गेज है वो भी ब्लिंक करता है साथ में। अभी दिखाता मैं आपको। यहाँ पे लाइट ब्लिंक करने लगा, लेकिन इसका वायरिंग कटा हुआ नहीं है। मैंने देखा है, वायरिंग चेक किया है मैंने। इस पोजीशन में कैसा वायरिंग करता है जब ये सब प्रॉब्लम आता है फ्यूल का लाइट ब्लिंक करने का, लेकिन ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें। तो एक बार गाड़ी को स्कैनिंग कर लेता हूँ मैं और स्कैनिंग में कुछ प्रॉब्लम है क्या देखते हैं। तो स्कैनर मैंने यहाँ पे लगाया हुआ है और गाड़ी को स्कैन कर लेता हूँ। निसान की है। इंजन में चेक कर लेते हैं कुछ प्रॉब्लम है क्या। रीड फॉल्ट कोड। तो यहाँ पे नो DTC इज़ डिटेक्टेड, मतलब कोई फॉल्ट कोड नहीं दिखा रहा है यहाँ पे। आप लोग देख सकते हैं इसका। तो हमको मैनुअली चेक करना पड़ेगा। सबसे पहले इसका फ्यूल लाइन चेक करेंगे। मेरे को फ्यूल लाइन का प्रॉब्लम लग रहा है कि गाड़ी में स्टार्ट करके लेके आया हो तो पिकअप भी नहीं था और साथ साथ में गाड़ी बंद भी पड़ रही थी और धीरे धीरे लेके आया हूँ। लेकिन अभी यहाँ पे मैंने ज़ोर से रेस करके बंद किया तो अभी गाड़ी नहीं चालू हो रही। यहाँ पे देख सकते हो। तो इसको पेट्रोल सबसे पहले चेक करेंगे, पेट्रोल आ रहा है क्या। पेट्रोल आने के बाद अगर पेट्रोल ओके रहेगा तो फिर आगे का प्रोसेस चेक करेंगे। तो मैं सबसे पहले पेट्रोल चेक करूँगा। तो यहाँ पे मैंने सीट हटाया हुआ है, ढक्कन भी खोला हुआ है, सॉकेट लगी हुई है हमारी और ये जो पाइप है इसका मेन पाइप है। तो ये पाइप निकाल के मैं पेट्रोल चेक करूँगा आ रहा है क्या नहीं। तो यहाँ पे इसका पाइप मैं डिस्कनेक्ट कर लेता हूँ। सबसे पहले हमको स्टेप में फ्यूल ही चेक करना है क्योंकि फ्यूल की दिक्कत ज़्यादा आती है। तो मैं इसका फ्यूल का लाइन डिस्कनेक्ट करता हूँ, पाइप बाहर निकालता हूँ और मेरे पास दूसरा पाइप है और बॉटल है, उसका प्रेशर चेक कर लेते हैं पीछे से निकाल के। तो यहाँ पे मैंने एक्स्ट्रा पाइप लगाया हुआ है और बॉटल भी लगाया है। सेल मारिए। यहाँ पे देख सकते हो पेट्रोल नहीं आ रहा है और मोटर हमारी चालू है। ऑन ऑफ करिए, मारिए सेल। मोटर चालू है लेकिन पेट्रोल नहीं आ रहा है। तो इसका मैं करंट भी चेक करा देता हूँ आपको। यहाँ पे सॉकेट में, यहाँ पे सॉकेट में करंट चेक करेंगे तो यहाँ पे करंट भी आ रहा है। मारिए सेल मारिए। यहाँ पे देख सकते हो करंट आ रहा है, मतलब हमारा वायरिंग भी ओके है। लेकिन कभी कभी कस्टमर कंप्लेन है कि चालू भी हो जाती है गाड़ी फटका देने पे, या फटका तो दे नहीं पाएंगे वो, लेकिन जब भी मैं लेके आया तभी चालू करके ही लेके आया था। करिए, स्टार्ट करिए। पेट्रोल नहीं आ रहा है, आप लोग देख सकते हो।
तो अभी मैं मोटर को खोलता हूँ, मोटर के अंदर क्या डैमेज है, पाइपलाइन डैमेज है या फिर मोटर ख़राब हो गया है, तो फिर मैं आपको दिखाता हूँ। पहले मैं खोल लेता हूँ मोटर को। तो गाइस यहाँ पे फ्यूल पम्प हम लोगों ने खोल दिया है, आप लोग देख सकते हो। और इसको मैं अभी बाहर निकाल रहा हूँ। पेट्रोल भी कम है, लेकिन इतना है कि गाड़ी चालू होनी चाहिए। यहाँ पे देख सकते हो। पेट्रोल भी कम है, लेकिन उतने पे गाड़ी चालू होएगी। इस पे तो पेट्रोल ही नहीं आ रहा था। यहाँ पे मेरे पास दूसरा फ्यूल पंप असेंबली है, मैंने मंगाया हुआ है, आप लोग देख सकते हो। न्यू ब्रांड है, लेकिन डब्बे में नहीं है, लेकिन नया ही है, अनफिटेड है। यहाँ पे देख सकते हो। तो इसको फिटिंग कर लेता हूँ और फिर आपको देखता हूँ गाड़ी चालू होती है कि नहीं। पहले इंजन स्टार्ट नहीं हो रहा था, ये लगाने के बाद स्टार्ट होता है क्या वो भी देखते हैं, और जो प्रॉब्लम था हमारा सॉल्व होएगा वो भी चेक करेंगे साथ में। तो इसको मैं फिटिंग कर लेता हूँ। तो गाइस यहाँ पे मैंने फ्यूल पंप असेंबली फिटिंग कर दी है, और जूना वाला हमारा इधर है। मेरे पास सेकेंड हैंड भी था, लेकिन सेकेंड हैंड डाला नहीं, नया ही डाला मैंने, यहाँ पे देख सकते हो। और ये हमारा जूना वाला है। तो इसको पूरा फिटिंग नहीं किया मैंने, सिर्फ लॉक किया है, क्योंकि ये लॉक हो जाता है। तो अभी मैं टेस्ट कर लेता हूँ इसको पहले। सॉकेट भी प्रॉपर लगी हुई है, तो इसको टेस्ट करते हैं, इंजन स्टार्ट होता है क्या हमारा, और जो हमारा प्रॉब्लम तो सॉल्व होता है क्या वो भी चेक करेंगे साथ में। यहाँ पे मैंने सब फिटिंग करके ले लिया है, और अभी मैंने फाइनल नहीं किया है, ऐसे प्रेस किया, लॉक किया है, और अभी चेक करेंगे कि गाड़ी हमारी चालू होती है क्या। तो यहाँ पे इग्निशन को ऑन करता हूँ मैं। इग्निशन ऑन किया है, और पहले पेट्रोल का लाइट ब्लिंक कर रहा था, अभी एक कांडी पेट्रोल भी दिखा रहा है, क्योंकि पेट्रोल कम है, लेकिन स्टार्ट होने तक का है, उसकी वजह से गाड़ी बंद नहीं पड़ेगी हमारी। तो यहाँ पे देख सकते हो। और अभी करते हैं इंजन को स्टार्ट। ब्रेक पेडल पुश किया मैंने और स्टार्ट करता हूँ। तो यहाँ पे इंजन हमारा स्टार्ट हो गया। चेक लाइट आ रही है, क्योंकि कुछ प्रॉब्लम रहेगा, वो भी रीसेट कर दूंगा मैं। यहाँ पे रेस वगैरह भी बराबर हो रही है। वापस से एक बार बंद करके दिखाता हूँ। इग्निशन को ऑन करता हूँ, करते हैं इंजन को स्टार्ट। तो यहाँ पे इंजन हमारा स्टार्ट हो गया है, और चेक लाइट का क्या है वो भी चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे स्कैनर लगा दिया है, और चेक लाइट क्या क्यों आ रहा है वो भी देख लेता हूँ मैं साथ में। चेक लाइट का क्योंकि मैंने ब्लैंक सेल्फ ज़्यादा मारा था शायद से, उसकी वजह से आ गया है, स्टार्ट नहीं हो रही थी गाड़ी। तो यहाँ पे निशान मैनुअली सिलेक्ट जापान माइक्रा। इंजन रीड फॉल्ट कोड। यहाँ तो AF सेंसर का फॉल्ट कोड था, अपना ऑटो सेंसर का। तो मैंने इसका सॉकेट निकाला था, क्योंकि प्लग वगैरह भी चेक किए थे मैंने, तो उसकी वजह से निकाला था। तो इसको मैं क्लियर कर देता हूँ। कंप्लीट रीड फॉल्ट कोड, नो DTC। इंजन को स्टार्ट करता हूँ। इंजन को स्टार्ट किया, और चेक लाइट भी चला गया है। पहले हमारा इंजन स्टार्ट नहीं हो रहा था, अभी तो इंजन वगैरह सब स्टार्ट हो गए हैं। यहाँ पे कोई फॉल्ट कोड नहीं है। सो गाइस, फाइनली जो हमारा प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो गया है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। थैंक यू, धन्यवाद।